and with the permission of chair, I would like to invite Mr. Abdul Subhan. Sir, the students, faculty, governing bodies, parents and the recruiters are the stakeholders. What are the issues and challenges that institution face while addressing the stakeholders? Thank you very much. Till the time they get the PPT, ये काफ़ी बहुत बड़ा स्टेज है. मेरे सामने इतने लेजेंडरी पर्सनैलिटीज़ बैठे हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी एजुकेशन के लिए दी है, नेशन बिल्डिंग के लिए दी है. इट्स अ ग्रेट ऑनर प्रिविलेज. मेरे आई एम बहुत छोटे एक्सपीरियंसेस हैं. आई विल ट्राई टू शेयर माई एक्सपीरियंसेस. पूरी बात जो भी होगी तीन हिस्सों में है. वॉट इज़ द प्रोफेशनल एजुकेशन द वे फॉरवर्ड के हिंदुस्तान का आज वॉट इज़ द प्रेजेंट सिनेरियो. वी हैव वन ऑफ द लार्जेस्ट एजुकेशनल सिस्टम राइट नाउ इन दिस कंट्री वेयर ऑलमोस्ट वी हैव 1000 प्लस यूनिवर्सिटीज़, 42,000 प्लस कॉलेजेस, बट स्टिल ओवरऑल वी आर हियर टॉकिंग अबाउट द अंडर प्रिविलेज्ड पीपल. एंड रहमान खान साहब द चीफ गेस्ट ऑफ द कॉन्फ्रेंस made it a very blunt statement that the privileged in this context is Muslims. The representation of Muslims is actually, as per MHRD report, it is much below the SCSTs. Everybody has talked about the problem, but what do we do about it? That's what I am here to discuss about, and especially in the field of professional education. What is the problem community is facing in light of professional education? That is the first thing. How the professional education and the employment system has changed in the recent time, and the last thing, what can we do to get our fair share in the professional education by empowering the community. Ke iski zarurat kyun hui, what is the need of professional education? Because for me, my personal experience also, even I wanted to be a professional. I did law actually. Then I could not practice it because I had it. I was a little more ambitious, but by that time, क्योंकि एक मदरसे से बच्चा जब ड्रॉप आउट होता है, फिर उर्दू मीडियम से पढ़ता है, फिर सडनली ही सीज अ डिफरेंट वर्ल्ड व्हेन ही गोज टू बैंगलोर, सिटी लाइक बैंगलोर, एंड स्टार्टेड लर्निंग. फर्स्ट टाइम आई स्टार्टेड रीडिंग और स्टार्टेड स्पीकिंग द फर्स्ट सेंटेंस ऑफ इंग्लिश, ए डिफरेंट वर्ल्ड. देन वो कम्प्लीट होता है, देन अगेन यू वॉन्ट टू एक्सप्लोर मोर. देन आई वेंट टू UK. I did my studies in international relations, came back to India. I started working in Ministry of External Affairs. Lekin situation kuch aise hadisat ho gaya ki somewhere I have to take a call ke whether this one person realizing his dream should continue or should we start working for others. Kyunki mere nazdeek ek aisa challenge aaya tha ki wahan pe, I'm talking about in Karnataka and the very city of Bangalore where I had studied, and everybody call it Silicon Valley. Situation was very unstable because maximum number of the Muslim population who lives in Bangalore, they are in unorganized sector. किसी के पास कोई social security system नहीं होता. अगर घर में कोई एक बीमार हो जाता तो पूरा घर पूरी तरीके से हिल जाता है. एंड देर इज नो क्लियर प्लान, इकोनॉमिक प्लानिंग इन द हाउस होल्ड. हाउ विल दे प्लान अबाउट कि बच्चों का फ्यूचर कैसा होगा, हम क्या करेंगे? बिकॉज आज शाम, सुबह से शाम तक अब्बा कोई रेडी लगाते हैं या समथिंग ही डज ऑन समवेयर, एंड देन वॉट एवर दे गेट, एंड देन एक दिन का सस्टेनेंस हो जाता है, एंड दे मेक सम, दे सेव समथिंग फॉर सम इमरजेंसी सर्कमस्टांसेस. जब तक हम, क्योंकि ये सिचुएशन इज जस्ट सिंपल, वी इफ यू वॉन्ट स्टेबिलिटी वी नीड एटलीस्ट वन पर्सन इन द फैमिली हु इज प्रोफेशनल, जिसकी वजह से एक खानदान के अंदर, घर के अंदर एक स्टेबिलिटी आएगी. सो दैट वॉज द वेरी रीजन, बिकॉज मुझे जब डिसीजन लेना था कि आई हैव टू, व्हेन आई वांट टू स्टार्ट एन इंस्टीट्यूशन, वेदर आई शुड स्टार्ट ए स्कूल फ्रॉम प्री प्राइमरी और प्राइमरी, और शुड आई स्टार्ट पुशिंग अवर चिल्ड्रन इनटू द प्रोफेशनल कोर्सेज. बिकॉज व्हेन इट कम्स टू पुशिंग अवर चिल्ड्रन इनटू प्रोफेशनल कोर्सेज, इट इज वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है getting into medical, getting into engineering, IITs, getting into clearing CLAT or all this. Lekin I was at that point of time, I was very clear that everybody is working up to
grade pre-primary to 10th standard, 11th standard and 12th standard board is anyway happening, but nobody is aggressively working to make those professionals. एक सिस्टमेटिक प्रिपरेशन नहीं हुई थी. सो जो चेंज हिंदुस्तान में आया है अभी, तो इवन फॉर ग्रेजुएशन लाइक बीएससी, बीसीए एंड ऑल दैट, दैट ऑल्सो विल रिक्वायर ए कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन टू बी क्लियर. हिंदुस्तान में इससे अभी तो ये सीयूटी अभी आया है, उससे पहले फॉर ऑल दिस प्रोफेशनल कोर्सेज देर इज अ गेटवे, दैट गेटवे इज अ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन. And the difficult part is how do these children clear those competitive examinations? Because challenges were so many. I will come to those challenges. कि हर बच्चा जो डॉक्टर बनना है तो उसको एक एग्जाम क्लियर करना है. And otherwise this 1.2 crore rupees hardly anybody can afford. तो एक ऐसा महसूस हो गया था कि मैं जहाँ से आता हूँ, though it has a very good sizable Muslim population and there reasonably well off compared to North India. लेकिन फिर भी हालात ऐसे थे कि hardly we used to see anybody getting into medical. IIT का तस्वुर नहीं होता था, IIM का तस्वुर नहीं होता था. बहरुल इस्लाम साहब इज सिटिंग हियर, पहली मरतबा IIM का जिक्र हुआ मेरे घर में, कोई बच्चा IIM में नहीं जाता. बोले काशीपुर से आप वहाँ पर हैं, काशीपुर से हैं, घर के टेबल पर मेरे वालिद बोले अगर मेरे घर से कोई बच्चा अगर IIM नहीं जाएगा तो मेरे ऊपर लाना था. मेरा आई वॉज एक्चुअली स्टार्ट एट द इंस्टीट्यूशन. माई फादर से मेरा सबसे छोटा बच्चा भी पढ़ रहा है, उसको IIM में एडमिशन लिया था, वो घर नहीं आएगा. एंड अल्हम्दुलिल्लाह माई फादर मेट हिम व्हेन ही ब्रॉट हिम टू टेक द एडमिशन. ही बिकेम द फर्स्ट मुस्लिम इन आवर रीजन, पूरा हैदराबाद कर्नाटक में पहला मुस्लिम बच्चा बना जो IIM में गया और आपका स्टूडेंट बना. ये एक पहले इनिशिएटिव लेनी थी. देखिए प्रोफेशनल कोर्सेस के जो चैलेंजेस हैं ये हम तमाम को समझने हैं कि हम अपने बच्चों के लिए पहले तो एक रोल मॉडल क्रिएट करना है. मैं इंस्टीट्यूशन जब शुरू किया, ये लड़के की एग्जांपल बताता हूँ, ये 2019 का लड़का है, 2019 का टॉपर, जो एक गवर्नमेंट स्कूल का लड़का है, कर्णा मीडियम का, जिसके अम्मी के दोनों किडनी फेल थे, अब वालिद नहीं थे. ही कुड नॉट रीड इंग्लिश राइट इंग्लिश एंड when I told anyway he somehow came to my institution because mother was desperate that uska ek bada beta tha jo gai government diploma college mein where she could afford 1000 rupees he was studying there kyunki galat sohbat ke chakkar mein galat doston ke chakkar mein he was on the road and she was really worried about her younger son and she said mera koi nahi hai duniya mein kuch nahi hai ek bachcha hai usko acche mahol mein main padhana cha rahi hu and this boy wanted to go back home. I said, why are you crying? Why do you want to go back? Sir, I can't understand anything. This is something happening in English. I am from Kannada medium. He said, kyun jana cha rahe hain? No, sir, my mother is dying. Har raat bahut roti hai, bahut dard hota hai usko, dono kidney fail hai. Matlab kya karega ghar jaake? Maa ke pair ke niche baith ke rone ke siwa dusra kuch nahi kar sakta. He said, sir, what can I do? He said, why don't you become doctor? That boy started crying. Bahut zor zor se rona shuru kiya. Sir, main doctor kaise banu? डॉक्टर मैं कैसे बनूं? यकीन मानिए ये स्टोरी रियल स्टोरी है. ये बच्चा सारे हिंदुस्तान के जितने मुस्लिम बच्चे एग्जाम लिखे ना उसमें टॉप किया ये लड़का. पॉसिबिलिटीज आर एंडलेस. देखिए हर चैलेंज के साथ पॉसिबिलिटी है. वो 2019 का बच्चा था, ये 2020 का बच्चा है. ये लड़का जो जिसकी तालीम पढ़ाई शुरू होती थी शाम के 7 बजे से, क्योंकि स्ट्रीट लाइट ओपन होती थी शाम के 7 बजे, और वो साढ़े रात के 2-2 बजे तक पढ़ता लड़का, और 12th कंप्लीट किया. अब्बा रिक्शा ढकलते थे, मतलब राजस्थान के किसी गांव से फ़ोन आया था मुझे, बस सर बहुत मसला है, वो बच्चे को अब्बा काम पे भेज दिया है, 12th का एग्ज़ाम हो गया, अब्बा काम पे भेज दिया है, डेली वेज लेबर बच्चा कर रहा है, उठा नहीं सकता, बहुत कमज़ोर लड़का था वो, ही कैन नॉट लिफ्ट एनी थिंग, कर नहीं पा रहा, बहुत रोता है बच्चा. हम पड़ोसी हैं, हम देखे कोई बोले आपके पास कुछ होता है, मतलब बच्चे को भेजने के लिए कहा. बोले हम कैसे भेजें, टिकट भेजना है पहले आपको. तो मैं टिकट भेजा, एक लड़का फटी बनियन पहन के आता है कुछ एक कपड़े के साथ, मतलब यकीन मानिए रिजल्ट है उसका 665 मार्क्स आते हैं. पहला एग्जांपल था एक विलेज का, कर्नाटक के, ये बात कर रहा हूँ एक विलेज है जो राजस्थान का है, ये 2021 का रिजल्ट. ये लड़का है जो हम बोलते हैं कन्याकुमारी, कन्याकुमारी का लड़का है, कहीं पे अब्बा के कोई स्टेबल जॉब नहीं थी, कई चैलेंजेस. आई कांट इमेजिन
मुदस्सिर कन्नड़ा मीडियम का अबरार, हिंदी मीडियम का, ये अबरार है तमिल मीडियम का बच्चा, जिसको ख्वाहिश भी नहीं थी, ख्वाब भी नहीं था, हो भी नहीं सकता, मालूम नहीं था हो सकता है। समहाउ समबडी नॉक्ड एट हिज डोर, क्योंकि मैं पूरे साउथ इंडिया में एक ड्राइव चला रहा था कि वो बच्चे जो जिंदगी में ख्वाब देखना चाहते हैं, आई वॉन्टेड टू हैंड होल्ड दोज स्टूडेंट्स। तो कई एनजीओ से मेरा कॉन्टेक्ट हुआ, आई मेड ए अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन टू कंडक्ट दैट स्कॉलरशिप टेस्ट। दैट बॉय समबडी टोल्ड हिम कि फ्री पढ़ाने वाले हैं कहीं पे, तुम पास हो गए तो समहाउ दैट बॉय रोड दैट एग्जामिनेशन, आई ब्रॉट दैट बॉय स्टडीड विथ मी, ही बिकेम, यकीन मानिए कभी तमिलनाडु की हिस्ट्री में बिलो 10 रैंक नीट में कभी बच्चे ने नहीं लाया, पहली मरतबा हमारा बच्चा लाया। पॉसिबिलिटीज आर एंडलेस। ये कई, ये तो और एक लड़का है, वो हाफिज कुरान है, 620 मार्क्स आते हैं, ये तो आपका दिल्ली का बच्चा है, ऑर्फन लड़का है, पॉसिबिलिटी। मैं देखिए कई एग्जाम्पल्स हैं, ये मैं आई एम कमिंग टू वन पॉइंट हियर। ये दिल्ली का लड़का है, आज डॉक्टर है, एक लड़की हिजाब पहनती है डॉक्टर बनती है, एक कारपेंटर का लड़का है जो डॉक्टर कर रहा है, एक रिक्शा ढकलने वाली की लड़की जो साढ़े आई थिंक करीब अढ़ाई घंटे रोज़ ट्रैवल करती थी मेरे कॉलेज को आने के लिए जाने के लिए, और आज MBBS कर रही है ESI मेडिकल कॉलेज में, एक यतीम लड़का है वो डॉक्टर बनता है। ये देखिए, नाउ द क्वेश्चन विच इज़ देयर राइट नाउ इन फ्रंट ऑफ अस इज दैट हाउ डू वी क्रिएट। ये तो मैं मेडिकल की बात कर रहा, कई बच्चे IIT के हैं, फवाज का किस्सा ऐसा था कि अब्बा फ्रूट्स बेचते थे, प्लेट मतलब क्या होता है फुटपाथ पे कभी फ्रूट बेचा करते थे, अब बच्चे को कभी मालूम नहीं था कि IIT इज ऑल्सो समथिंग कॉल IIT, JEE का एग्ज़ाम भी होता है, उनके बच्चे को मालूम नहीं था, उसकी स्टोरी नहीं डाला मैं, लेकिन आज बच्चा पढ़ रहा है। मनोज जो एक कंस्ट्रक्शन लेबरर था, जिसके लिए जिसके दिल में तो ख्वाहिश थी लेकिन कोई तरीका नहीं था, और उसको काम करना पड़ता था क्योंकि ही हैज़ टू सस्टेन हिज फैमिली, तो उसको उसकी फैक्ट्री जाने के लिए तो क्रेन का काम करना शुरू किया, तो फैक्ट्री डेढ़ घंटा दूर थी घर से, तो एक रास्ते में जाते वक्त दो क्लास, वापस आते वक्त दो क्लास, फिर घर में उसको क्लासेस मिलती, क्योंकि वो जो एम्पावरमेंट है ऑनलाइन एजुकेशन का मैं बता रहा हूँ, वो बच्चे को मैंने सपोर्ट किया, आज वो बच्चा पढ़ रहा है तमिलनाडु में किसी मेडिकल कॉलेज में, फ्री सीट लिया है, उसकी टोटल फीस है 6,000 रुपये एक साल की। ये आज के डेट में जो सबसे ब्यूटीफुल चीज़ है जो हमको करनी है, एज हम पूरे रिस्पॉन्सिबल, वी ऑल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, के हम कम्युनिटी के सामने ये जो हमेशा हम जो चैलेंजेस की बात करते हैं, वी हैव टू बिल्ड ए नरेटिव वेयर दे हैव टू स्टार्ट फाइंडिंग अपॉर्चुनिटी इन एवरी चैलेंज, एंड द अपॉर्चुनिटी विच इज राइट नाउ इन फ्रंट ऑफ अस इज द कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। इट इज सच ए ब्यूटिफुल वे, इट इज मेरिट बेस्ड सिलेक्शन, देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ एनी मैनिपुलेशन हियर। हम हमारे बच्चों वाई नॉट, देखिए किसी भी लॉ कॉलेज को चले, नेशनल लॉ कॉलेज में जाइए, आपको हमारा हमारा रिप्रेजेंटेशन मोर देन 2-3% नहीं दिखेगा आपको। हम सिर्फ UPSC की बात करते हैं, यू नेम इट, मेडिकल में हम इतने इंस्टीट्यूशन मिलके इतना काम कर रहे हैं, हम बोल के वी बोस्ट मच अबाउट इट, बट ट्रस्ट मी नॉट मोर देन 3%। IIT में देर इज नॉट मोर देन 2-3%। दिस इज द सिचुएशन, एंड वॉट इज रिक्वायर्ड इज अ ब्रॉड बेस्ड अप्रोच। सब जगह से हमको एक काम करना है, क्योंकि हमको हमारे बच्चों को प्रोफेशनल कोर्सेज में भेजना है, क्योंकि आप आज 10,000 दीजिए, 1,00,000 रुपए दीजिए, इससे कोई अहमियत नहीं है। यकीन मानिए ये एक एक लड़का, एक एक बच्चा है ना, वो एक एक बस्ती को संभाल रहा है आज। स्टूडेंट्स आर गेटिंग मोटिवेटेड, यू कैन नॉट इमेजिन द चेंज विच हैज हैपेंड, द एम्पावरमेंट विच हैज हैपेंड बिकॉज ऑफ दीज चिल्ड्रन। मैं जब रिजल्ट आया तो बैंगलोर के रोड पे, यकीन ऐसा नहीं होता यूजुअली, बैंगलोर के रोड पे 3,500 बच्चे रोड पे जश्न मना रहे थे, मैं लेके आया बिकॉज आई वॉन्टेड पीपल टू सी दैट दीज चिल्ड्रन कैन ऑल्सो अचीव व्हेन दीज चिल्ड्रन बिकेम द स्टेट टॉपर्स। हम क्या देखते हैं, सिर्फ नेगेटिविटी देखते हैं। देखिए जो मैं अपॉर्चुनिटी जो हम कर सकते हैं, व्हाट आई एम ट्राइंग टू व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू क्रिएट अ करियर अवेयरनेस, एंड दैट हैज टू स्टार्ट वेरी अर्ली, के व्हाट आर द पॉसिबल करियर्स। चिल्ड्रन शुड अंडरस्टैंड देम, जस्ट नॉट रीड व्हाट द करियर इज। बच्चा बोलता है मैं एरोनॉटिकल इंजीनियर बनना है बिकॉज आई लाइक एरोप्लेन्स, दैट इज द अंडरस्टैंडिंग ऑफ अवर चिल्ड्रन। वी हैव टू वर्क विद देम एट अ वेरी अर्ली एज।
एक रोल प्ले बच्चे के साथ होना है, बच्चे को शुड अंडरस्टैंड व्हाट इज ही डूइंग गोइंग टू डू एज ए एरोनॉटिकल इंजीनियर, वेयर इज ही गोना बी प्लेस्ड, व्हाट आर द चैलेंजेस ही विल फेस. वी हैव टू इंट्रोड्यूस अ रोल मॉडल. नाउ कौन है रोल मॉडल बच्चों का? हमारा बच्चों का रोल मॉडल हो सकता है विराट कोहली हो सकते हैं, इट्स नॉट दैट दे आर नॉट गुड, बट कोई शाहरुख खान, कोई किसी का सलमान. वाई डोंट वी क्रिएट डिफरेंट रोल मॉडल्स? अरे बच्चे एस्पायर करेंगे आई वॉन्ट टू बी लाइक देम, एंड दैट इज वी हैव टू डू इट एट अ वेरी लोकल एरिया. आज हमारा कंपटीशन हमारे घरों में होता है कि बाजू वाले ने शादी में इतना खर्च किया था, तो हमारी माएँ बोलती हैं कुछ भी हो जाए उसके साथ उससे तो अच्छा करना है, उन्होंने बुलाया था उनके लिए, उन्होंने ये हमके लिए हमारे लिए कहा था, हमको वो करना है. हमारा कंपटीशन किस चीज़ में है? बिल्कुल झूठी चीज़ों में, झूठी शान में हमारा कॉम्पिटिशन. वाई डोंट वी चेंज द इंटायर इन्वायरमेंट? आज मैं देखता हूँ, यकीन मानिए, तिम्मैया रोड, टैनरी रोड, टैनरी रोड को बोला जाता था कि अर्बन स्लम बोलते थे बैंगलोर में, करीब 1.5 लाख मुस्लिम रहते हैं, बिल्कुल बहुत हालत ख़राब है, लेकिन चेंज सच ए ब्यूटीफुल थिंग. व्हेन इट हैपन्स सो फास्ट. फर्स्ट ईयर से मेरे जब बच्चे, पहले 3 बच्चे मेडिकल के गए वो गली वो रोड से, फिर उसके बाद 25 बच्चे गए, आप 80 बच्चे टैनरी रोड से डॉक्टर बनते हैं. आप यकीन मानिए दैट इज इट विल हैव मल्टीप्लाइंग इफेक्ट. नोबडी कैन स्टॉप दैट चेंज. हमको वो रोल मॉडल्स को क्रिएट करना, वो ऑटोमेटिक हो जाएगा. वी हैव टू स्टार्ट दिस प्रिपरेशन फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन फ्रॉम वेरी अर्ली एज. होता यह है कि बच्चा सीए की कोशिश करता है आफ्टर बीकॉम, बीकॉम करने के बाद बच्चे को जब जॉब नहीं मिलती, ही थिंक्स दैट आफ्टर ए ईयर ऑफ फाइंडिंग जॉब ही फेल्स टू फाइंड अ जॉब, ही थिंक्स आई कैन डू सीए. इट इज वेरी लेट. अब बच्चा आईआईटी की तैयारी करता है, वो आफ्टर 12th बोर्ड एग्जामिनेशन ही स्टार्ट थिंकिंग फॉर प्रिपरेशन फॉर आईआईटी. It is not going to happen. There is no fault of the child in this. As a community, we have to create a larger understanding for all this competitive examination. Humko 6th standard se uski taiyari shuru karani hai. We have to imbibe the analytical thinking and the concept of application by encouraging them to attempt MPSC, Olympiad, all those competitive examination from the very early age. बच्चे को ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जामिनेशन की तैयारी होती ही नहीं जब तक बच्चा फर्स्ट टाइम नीट का या जेई का एग्जाम लिखता नहीं, तो कैसे कोई चेंज आ जाएगा? और 10th होने के बाद बच्चा बहुत क्लियर फोकस होना है कि आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 12th आई विल थिंक व्हाट आई विल डू. दैट काइंड ऑफ अप्रोच इज राइट नाउ एग्जिस्टिंग. सो विद दिस अप्रोच इट इज नॉट गोइंग टू वर्क. एंड इसके लिए हमारे पेरेंट्स को हमको एजुकेट करनी है. हमको देखिए, अब बच्चा प्रोफेशनल तो बन जाता है. आज की डेट में जो इंजीनियर्स की हालत है हिंदुस्तान में, आई थिंक इट इज़ ए कॉमन नॉलेज, बिल गेट्स हैज सेड दैट 82% इंजीनियर्स इन दिस कंट्री आर नॉट एम्प्लॉयबल. इट इज नॉट द फॉल्ट ऑफ दो चिल्ड्रन एक्चुअली, बिकॉज द एंटायर सिस्टम वी हैव नॉट, देर इज नो इंटीग्रेशन ऑफ इंडस्ट्री एंड द इंस्टीट्यूशन हियर. एंड हमारे बच्चे बोल नहीं सकते, बात नहीं कर सकते, देर इज नो प्रेजेंटेशन, दे डोंट हैव दैट एबिलिटी. हम इंटर्नशिप सिस्टम को क्रिएट करना है, लेट इट बी फॉर आवर चिल्ड्रन और जो भी हो सकता है. एक कैसे बच्चे राइट फ्रॉम देयर स्टडीज एंड दे कैन स्टार्ट इंटर्निंग विद द इंस्टीट्यूशन. बच्चा कंप्लीट, यस आई विल जस्ट कंप्लीट इट नाउ इन ए मिनट. इसके बाद बच्चा कंप्लीट करने के बाद हमको काम करना है फिनिशिंग स्कूल के ऊपर, बिकॉज इट इज़ अ वेरी स्मॉल वर्क, बट इट द इम्पैक्ट इज अमेजिंग. आई हैव सीन पर्सनली द काइंड ऑफ इम्पैक्ट व्हेन दिस फिनिशिंग स्कूल्स डस, जहाँ पे बच्चे को हाउ टू फेस द इंटरव्यू वी टीच, हाउ बेसिक एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स वी गिव टू द चाइल्ड. सो अब ये जो चैलेंजेस रहे हैं, मोस्टली द चैलेंजेस इज वी डोंट फाइंड दोज बेस्ट फैकल्टीज. व्हेन वी टॉक अबाउट प्रिपरेशन फॉर एनी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, वी से दैट वी डोंट गेट द फैकल्टीज, एंड इट इज डिफिकल्ट टू गेट द बेस्ट फैकल्टीज. इवन इफ यू गेट द good faculty, they are very very costly and it is not a scalable model. Even if you can afford that amount of to take care of those faculties, but those faculties will take you on a ride, kyunki aapke paas academic system nahi hota. There is no regular assessment of the children. There is the methodology has to change with respect to the preparation for competitive. Iska challenges har institution ko face karna padta hai. We have to come out with the solution. I'm so glad. I'll just take one minute. कि this what I was doing all along. मेरा 2014 से मेरी जर्नी शुरू हुई है. And in 2014 itself,
मेरे पास ख्वाहिश ये थी कि मैं कुछ जो बच्चों को लेके आता हूँ उनके लिए आई शुड बी एबल टू डू समथिंग एट द वेरी सेम टाइम आई शुड बी एबल टू डू द सेम आउट जो मैं काम बच्चों के ऊपर कर रहा हूँ मेरे इंस्टीट्यूशन में सेम थिंग आई शुड बी एबल टू गिव टू एनीबडी हु कैनॉट कम टू माई इंस्टीट्यूशन ऑल द वे फ्रॉम कश्मीर फ्रॉम मणिपुर एंड ऑल दैट नाउ द चिल्ड्रन कमिंग फ्रॉम कश्मीर मणिपुर एंड ऑल दैट बट दीज आर वेरी लेस नंबर्स एक लेकिन लास्ट ईयर से लास्ट टू लास्ट ईयर से बिकॉज आई स्टार्टेड वर्किंग फ्रॉम 2014 इटसेल्फ विद बायजूस आई थिंक 2014 में माइन वॉज वन ऑफ द फर्स्ट ऐप फॉर द प्रिपरेशन फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन लेकिन इट कुड नॉट सस्टेन बिकॉज ऑफ द मेनी रीजन बट नाउ लास्ट ईयर अलोन फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका वी टुक ऑलमोस्ट 46,000 स्टूडेंट फ्रॉम वन इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका विच हैड ऑलमोस्ट 826 स्कूल्स रनिंग अंडर इट एंड पहली मरतबा ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटक की हिस्ट्री में स्टूडेंट स्टार्टेड गेटिंग इन टू आई आई टी कभी नहीं हुआ कभी ऐसा नहीं हुआ बच्चे मेडिकल के लिए चले गए एक नहीं कई बच्चे मेडिकल में चले गए तो ये साल अल्हम्दुलिल्लाह एक्चुअली आई वॉज वेरी बिजी इन कम्प्लीशन ऑफ दिस ईयर फॉर्मेलिटीज अगर ये साल का मुझे दे हैव कॉल्ड मी ऑल दिस डिसीजंस हैव हैपेंड चीफ सेक्रेटरी एवरी डिस्कशन हैज हैपेंड अगर ये हो जाए तो हिंदुस्तान का सबसे बड़ा एक्विजिशन ऑफ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होगा ये ऑलमोस्ट 1.5 लाख स्टूडेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ सो दैट इज द अपॉर्चुनिटी और ये वो तो बच्चों के लिए गवर्नमेंट के लिए हम कर रहे हैं बट वाई कांट वी डू इट ऑन ए नेशनल लेवल नेशनल स्केल फॉर एनीबडी एंड एवरीबडी विद दिस ग्रेट अम्ब्रेला इंस्टीट्यूशन विच हैज कम नाउ इन द फॉर्म ऑफ ईडू जरा थैंक यू जरा गलो है थैंक यू वेरी मच सर बड़ा दिलचस्प आपका जिक्र था और ये जो आपने दिखाया ये एग्जाम्पल्स थे एंड थ्रू एग्जाम्पल्स वी लर्न अ लॉट